गाइस अपने पास ये तूफान का सेल्फ आया है। ये सेल्फ फंस गया था तो ये इसकी डिब्बी के अंदर मिस्टेक है। अब अपन इसकी डिब्बी रिपेयर करते हैं। ये इसकी कैप ख़राब हो गई है और इसका ये पॉइंट ख़राब हो गया है। उसके कारण क्या है, सेल्फ फंस गया था और ये गाड़ी वालों ने पहले भी सेल्फ बनवाया है, कई कार्बन डलवाए थे, लेकिन सामने वाले ने सही बनाया नहीं। 10 दिन में सेल्फ खुल गया। अब अपन बना के इसको चेक करते हैं। ये गाइस अपन ने ऑटोलिक की ओरिजिनल केप इसकी मंगवाई है और इसका ये प्लेंजर मंगवाया ओरिजिनल ऑटोलिक का। ये इसका खोखा आप देख सकते हो ऑटोलिक का। ये अपन इसको फिटिंग करते हैं और आपको बताते हैं।